हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल नोबल स्टडी वन पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्त, आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट ये खास रिक्वायरमेंट पे ये वीडियो बनाया जा रहा है। आप लोगों की तरफ से बहुत सारा क्वेरी आ रहा था कि सर इसमें हाईलाइटेड की आएगा कि नहीं आएगा, मॉक टेस्ट उपलब्ध कराया जाए कि नहीं, पैराग्राफ कितने कितने की स्ट्रोक का आएगा, रीटाइप का ऑप्शन होगा कि नहीं, बैक स्पेस चलेगा कि नहीं चलेगा, इसमें कितना एरर करेंगे तो हम पास हो सकते हैं, कितना एरर करेंगे तो हमें जो है कि इग्नोर नहीं किया जाएगा, उसका काउंट किया जाएगा। तो सारे कुछ इस फंडा समझ लेंगे, टाइपिंग का फंडा एनटीपीसी में किस तरह होगा, क्योंकि 2016 में कुछ और बात था, 2021 में कुछ और बात है, क्योंकि बहुत कुछ बदल गया है, बोर्ड का चेयरमैन बदले हैं, तो बहुत कुछ रूल बदल गया है। तो चलते हैं इस वीडियो में आगे देखते हैं। और वीडियो में आगे देखने से पहले आप लोगों से एक बात बताना चाहते हैं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो पसंद आ गया तो वीडियो को लाइक कर दिए। चलते हैं, देखते हैं कि किस तरह से ये होने वाला है, ये फॉर्मूला। आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग रूल 2021 सबसे ज़्यादा जो क्वेरी आया है वो है कि हाईलाइटिंग। हाईलाइटिंग का जो मतलब होता है कि आप एक पैराग्राफ दिया जाएगा कंप्यूटर में आपको, और पैराग्राफ का जो पैराग्राफ में ये रहेगा कि आपको मान के चलिए कि कुछ पैराग्राफ ऊपर दे दिया जाएगा और नीचे आपका जो है कि राइटिंग टूल होगा, राइटिंग बॉक्स होगा, इसमें आपको लिखना पड़ेगा। तो ये जहाँ पे आप राइटिंग लिखते रहें, अगर मान के चलिए वो अगर आपका येलो है तो इसका मतलब आप नहीं लिखे हैं, अगर रेड है तो इसका मतलब होता है कि आप गलत लिखे हैं, और ग्रीन है तो इसका मतलब सही लिखे हैं। तो हाईलाइटेड देखिए, अभी तक जितना भी एग्जाम हुआ है 2016 के एनटीपीसी के बाद अगर हम टाइपिंग के बताएं तो उसमें क्या हुआ, टीसीएस ने जो लिया है इसका आपका टाइपिंग टेस्ट, तो उसमें क्या था कि हाईलाइटेड था, कि क्या था, हाईलाइटेड था। लेकिन अब बोर्ड ने बिल्कुल साफ क्लियर कर दिया है कि इस बार जो है कि हाईलाइटेड नहीं रहेगा। अब दूसरा जो क्वेरी आता है कि मॉक टेस्ट, मॉक टेस्ट जो विद्यार्थी के द्वारा डिमांड किया गया था कि मॉक टेस्ट अवेलेबल कराया जाए। देखिए, मॉक मॉक टेस्ट जो है कि बिल्कुल जो है कि माना कि टीसीएस ने मना कर दिया है कि हमारे पास जो है कि आपका जो है कि ये टाइपिंग की कोई नहीं है। अगर यही हमारा क्वेश्चन बेस होता है, एमसीक्यू बेस होता है, तो हम आपको ज़रूर, जैसे कि एग्जाम का देखा जाता है कि जैसे डंप दिया जाता है उस तरह से मॉक टेस्ट। तो यहाँ पे मॉक टेस्ट कोई भी वेबसाइट पे उपलब्ध नहीं होगा रेलवे का। हाँ, लेकिन एक बात ज़रूर है कि आपको जो टेस्ट देंगे, मेन टेस्ट देंगे, उससे पहले आप एक मॉक टेस्ट वहीं पर दे सकते हैं। तो ये आपका फंडा रहेगा। तो इससे तो कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं, क्योंकि पहले से अगर तैयार करके जाते हैं तो वहाँ पे ठीक रहता है। उसके बाद आप देखिए पैराग्राफ। तो पैराग्राफ की बात करेंगे तो पैराग्राफ आपको जो है कि अ किसी कागज़ या पेपर पे नहीं देगा, आपको जो है कि सॉफ्टवेयर पे देगा। जैसे कि आप जिस कंप्यूटर पे करेंगे टाइपिंग, उसी पे आपको ऊपर में दिखाएगा, ऐसा पैराग्राफ दिया जाएगा। और एक पैराग्राफ में लगभग मान के चले तो वही 18 से 1700 की रहने की स्ट्रोक रहने की अंदाज़ है। तो की स्ट्रोक का मतलब है कि एक बार जो आप की प्रेस करते हैं, इसका मीनिंग होता है कि एक की स्ट्रोक। अब रीटाइप, रीटाइप का ऑप्शन क्या है ये भी बताते हैं। रीटाइप रहेगा कि नहीं रहेगा, देखिए अगर मान के चलिए कि 1800 आपको दिया हुआ है, अगर 1800 का 1800 अगर आप 7 मिनट में कर लेते हैं, वैसे 10 मिनट का रहेगा, 7 मिनट में कर लेते हैं, 3 मिनट आपके पास बचेगा। ये 3 मिनट आपको क्या करना है, तो आपको बैठे रहे या सबमिट नहीं करना, सबमिट का ऑप्शन नहीं आएगा, या बैठे रहे, या तो आप उसको रीटाइप का आपके पास ऑप्शन आ जाएगा नीचे। जैसे ये आप 1800 पूरा हो जाएगा 7 मिनट में, तो आपको रीटाइप का ऑप्शन हो जाएगा। और ये रीटाइप आप अगर 3 मिनट में जितना करेंगे तो ये आपका टोटल में काउंट होगा, 1800 प्लस 3 मिनट में जितना करेंगे तो ये आपका काउंट होगा। तो ध्यान रखिएगा ये बात। अब देखिए सबसे ज़्यादा जो होता है कि बैक स्पेस, थोड़ा सा यहाँ स्पेलिंग गलत है, बैक स्पेस। तो बैक स्पेस आप देखिए, बहुतों का क्वेरी था कि आप लोग मैसेज भी किए थे कि क्वेरी सर बैक स्पेस क्लियर कर दीजिए, बैक स्पेस क्लियर कर दीजिए। देखिए, अब बोर्ड ने बिल्कुल मना कर दिया, जो नए चेयरमैन साहब हमारे आए हैं उन्होंने बिल्कुल मना कर दिया है कि जो बैक स्पेस है वो बैक स्पेस आपका वर्क नहीं करेगा, बैक स्पेस नहीं करेगा। क्योंकि अगर आपका 30 पर जो है कि WM, और जो है कि इंग्लिश का है आपका 30 जो 25 WM यानी कि वर्ड पर मिनट जो आपका हिंदी का है, तो इसमें जो है आपका कोई भी बैक स्पेस काम नहीं करेगा। जैसे कि आपका कोई गलती हो जाता था बैक स्पेस से, उसको करेक्ट करके नेक्स्ट कर जाते थे, लेकिन अब ये ऑप्शन नहीं रहेगा। इतना कह दिया है बोर्ड ने, क्लियर कर दिया। और ये जो है कि इफ़ एनी एडिटिंग टूल, कोई भी एडिटिंग टूल आपका सॉफ्टवेयर जो भी जिस पे आपका लिया जाएगा टेस्ट, उसमें काम नहीं करेगा। तो ये भी बात ध्यान रखिएगा। और जितने भी होगा तो ये आपका RBESTT नंबर 2019 के अकॉर्डिंग होगा, ये 19 नंबर के अकॉर्डिंग होगा। उसके बाद आप देखिए कि
किस रूल के अकॉर्डिंग की का इस्तेमाल किया जाएगा, आपका क्या रूल होगा। तो रूल यहाँ पर कहता है कि NOEHG 2004 CPF/8, देखिए 5 की बराबर एक स्ट्रोक होता है। अब मान के चलिए कि हम कहने का मतलब यहाँ समझा देते हैं। अगर हम लिखते हैं अगर यहाँ पे हम लिखते हैं राज लिखे और ईज अगर यहाँ लिखेंगे तो ये तो 3 इधर काउंट हो गया। बीच में देखिए, ध्यान से सुनिएगा, बीच में हमारा क्या हो गया, स्पेस दबाए तो स्पेस अब प्लस आई, तो यहाँ कितना की हो गया, यहाँ पे टोटल जो है कि 5 की हो गया। और 5 की को हम कहते हैं एक स्ट्रोक, ये बात समझ लीजिएगा। और देखिए 1800, अगर मान के चलिए ये बात कि 1800 ने आपने 10 मिनट में कर लिया, और रेलवे का रूल के अकॉर्डिंग है कि मान के चलिए कि 5% आपका जो है कि इग्नोर किया जाएगा एरर को। लेकिन हम अच्छे से समझाने के लिए एक ले लिए हैं एग्जांपल। तो 1800 आपको क्या करना है, 10 मिनट में किए। मान के चलिए ग्रॉस स्पीड आपका कितना आ गया, 3600 पर मिनट वर्ड, 3600 पर वर्ड मिनट आ गया। उसके सॉरी 36 है, 36 पर मिनट वर्ड आ गया। तो इसमें आपको क्या करना है, 36 हो गया आपका ग्रॉस स्पीड। अगर मान के चलिए कि आप एरर कितना कर दिए, इसमें एरर कर दिए 20 एरर कर दिए। अगर इसमें हम 100 से भाग दे देंगे तो क्या हो जाएगा, हमको 18 निकल जाएगा। 18 मान के चलिए कि आपका इग्नोरेबल है। तो आप 18-20 में से आपको 18-20 था, 20 एरर किए हैं 18, तो आप जो है कि मान के लिए 20 एरर कर दिए, तो आपको 20 में से 18 माइनस करके और 2 कर देंगे। आप किए कितना है 34, अगर 34 में से आप क्या करेंगे, और किए कितना है 36 किए हैं, तो 36 में से अगर आप 2 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका 34। इसी तरह से बात करेंगे कि जो हमारा अगर इन्हीं में से हम मान के चलिए कि हम कर लिए 1700 किए, और गलती कितना हो गया मेरा, गलती हमको ज़्यादा हो गया, अगर 23 गलती हो गया, और हमको होना चाहिए 17 गलती। तो 17 गलती इसमें से माइनस कर दीजिए, माइनस कितना करेंगे, तो माइनस करेंगे तो 5 हो जाएगा। अब टोटल किए कितना है 1700, इग्नोर क्या होगा आपका 17, लेकिन बोर्ड कितना कहता है आपको, तो आप टोटल जो किए हैं, आप कितना किए हैं 36 किए हैं। तो देखिए 36 जो टोटल किए हैं, ये आपका नेट स्पीड है। और इसमें से आप क्या करेंगे, तो ये 5 घटा देंगे, 5 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा 31 हो जाएगा। अगर 31 है तो आप क्वालिफाई हैं, क्योंकि बोर्ड के अकॉर्डिंग आपका जो इंग्लिश है, इंग्लिश में क्या है आपका 30 है स्पीड WM, और हिंदी में कितना है आपका 25 है। तो ये तो अगर इंग्लिश में है तो क्या हो जाएगा, पास हो जाएंगे अब 31। तो इस तरह से ये किया जाएगा, नेट स्पीड निकाला जाएगा। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये भी वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस वीडियो में इतना ही था। एक पार्ट और बनाएंगे, उसका बोर्ड के अकॉर्डिंग, जो भी बोर्ड कहा है ये भी बोर्ड के अकॉर्डिंग है, उसमें पूरा बता देंगे कि किसको एग्जाम में देना पड़ेगा, कि किसको नहीं देना पड़ेगा, कौन से कैटेगरी वाले को जो है कि ये इस एग्जाम से राहत मिला है, वो भी बता देंगे अगला वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात एक नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय